ناظرین کل کی تاریخ بہت عام تھی، کل کی تاریخ میں کافی کچھ ہوا اور آگے کی تاریخوں میں بہت کچھ ہونے جا رہا ہے۔ وزیر اعظم صاحب کی ملاقات ہوتی ہے جنرل راحیل شریف صاحب سے، طاہر قادری صاحب پہلے ایک جو ہے وہ قصاص کی جو ہے وہ کال دے چکے ہیں کہ جناب ہم قصاص لیں گے، عمران خان صاحب جو ہے وہ بھی ایجیٹیشن کے اوپر اب تل آئے ہیں۔ اس پوری کھچڑی کے دوران ہم نے کوشش یہ کی کہ کہیں تانے بانے بنا سکے، کہیں جو ہے کوئی لنک جو ہے وہ ہم کریٹ کر سکے کہ آخر یہ سب کچھ پورے ملک میں ہو کیا رہا ہے، ملک کے سیاسی منظرنامے پر اتنی ہلچل آخر ہے کیوں۔ اس تمام کے تانے بانے ہم کوشش کریں گے ناظرین آج کے پروگرام میں ملائیں، ہمارے جو گیسٹ یہاں پر موجود ہوں گے وہ اس سلسلے میں ہماری رہنمائی فرمائیں گے۔ ناظرین، طاہر القادری صاحب، عمران خان صاحب احتجاج پر جا رہے ہیں، اس دوران مشرف صاحب کا بیان آتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جناب، اور بڑا ہی خیر متوقع بیان تھا، یہ ان سے توقع کی جا رہی تھی کہ وہ کہیں گے واپس آؤں گا، اپنے خلاف کیسز کا سامنا کروں گا، ان سے توقع کی جا رہی تھی کہ اب میری صحت چنگی بھلی ہے، میں کچھ بہتر ہو گیا ہوں، واپس آؤں گا، ریزیوم کروں گا ان کیسز، لیکن انہوں نے کہا کہ میں واپس آؤں گا، الیکشن لڑوں گا۔ یہ بات انہوں نے پہلے بھی کی تھی، بڑی بری طرح ان کو شکست ہوئی، بڑی بری طرح ان کو منہ کی کھانی پڑی۔ اب کس کانفیڈنس سے وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ واپس آؤں گا، الیکشن لڑوں گا۔ اس پوری تیاریوں کے دوران ناظرین، میاں نواز شریف صاحب کی میٹنگ ہوتی ہے آرمی چیف صاحب سے۔ اب کہنے کو تو وہ میٹنگ ون آن ون تھی، لیکن نہ جانے اچانک سے کہاں سے میاں شہباز شریف صاحب اپنا پورا شیڈیول بدل کر اس میٹنگ میں آ دھمکتے۔ خبریں یہ بھی ہیں کہ چوہدری نثار صاحب کو بھی سارک میٹنگ جو ہے وہ چھوڑنا پڑی، اور جو وزراء داخلہ کی میٹنگ تھی وہ چھوڑنا پڑی، وہ چھوڑ کے وہ بھی اس میٹنگ میں آ پہنچتے ہیں۔ اس میٹنگ کے بعد میاں نواز شریف جو ہے، ہمیں یہ بھی خبر آئی کہ جب انہوں نے بات کی میڈیا کے لوگوں سے اور خاص طور پہ اپنے پارلیمانی نمائندوں سے، تو انہوں نے وہاں پہ سب کچھ ایک سائڈ پر رکھ کے ایک دفعہ پھر مشرف صاحب کا ذکر کر دیا کہ جناب مشرف صاحب جو ہے ان کو ہم پارلیمنٹ کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے، مشرف صاحب کے ساتھیوں کو وہ ساتھی جو ہیں وہ ڈھونڈتے رہے، وہ کدھر ہیں۔ اختلاف رائے کی ٹیم نے ناظرین وہ ساتھی ڈھونڈ نکالے ہیں، آپ کو تھوڑی دیر میں وہ ساتھی بھی دکھائیں گے، مشرف صاحب کے وہ ساتھی جو گم ہیں، جو ان کو مل نہیں رہے، جن کا وہ انتظار کر رہے ہیں، جن کو وہ پکڑنا چاہ رہے ہیں، جن کو وہ پارلیمنٹ کے کٹہرے میں لانا چاہ رہے ہیں، وہ ساتھی کدھر ہیں، وہ بھی ہم آپ کو اس پروگرام کے اگلے حصوں میں دکھائیں گے۔ لیکن ناظرین، یہ تمام چیزیں جب انفولڈ ہو رہی تھیں، ادھر جناب کیا ہوتا ہے کہ راج ناتھ سنگھ صاحب جو وزیر داخلہ ہیں بھارت کے، پاکستان آتے ہیں، بڑے تنگ تراک سے آتے ہیں، اپنی سلیوز انہوں نے اوپر کی ہوئی ہیں، اور ان کا جو رویہ ہے، ان کی جو چال ڈھال ہے، وہ بڑی ہی متکبرانہ ہے، اور وہ پاکستان جب آتے ہیں تو جناب وہ جو آ کے یہاں پہ انہوں نے جو احسان کرنا ہوتا ہے ہمارے سروں پہ، وہ اپنی طرف سے احسان کر کے اور بغیر کھانا کھائے، جو توجہ نثار صاحب نے ان کے اعزاز میں دیا دینا تھا، وہ واپس چلے جاتے ہیں۔ اچھا جی، جسر آگرہ کا جناب بڑے ہی دبنگ سٹائل سے ہمارے تھے، اسی دبنگ سٹائل سے ہم واپس چلے گئے، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ اتنے ہی دبنگ ہمارے وزیر داخلہ چوہدری نثار صاحب بھی ہیں۔ انہوں نے جو جواب دیا اور بڑے ڈپلومیٹک طریقے سے دیا، میں یہاں پر ایک بات کوٹ کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے جو جسچر راج ناتھ سنگھ صاحب نے دکھایا تھا، بڑا ہی غیر کیا کہہ سکتے ہیں اس کو، جو ڈپلومیٹک تھا، جو سفارتی آداب ہیں ان سے ہٹ کے تھا، لیکن جو جاج انصار صاحب نے کیا وہ واقعی ڈپلومیٹک لینگویج اور ڈپلومیٹک مینرز کو اپیل کرتا تھا۔ بڑا کرارا جواب دیا، اگلے دن اخبار میں ہیڈ لائن لگی، بلے بلے ہو گئی۔ اس تمام چیز میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی جو ایک بڑا ہی تنقید کرنے والے کہتے ہیں کہ جی معذرت والا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے، وہ معذرت والا ایٹیٹیوڈ جو ہے چوہدری نثار صاحب کا نہیں تھا، بڑا ہاکش ان کا ایٹیٹیوڈ تھا۔ اس سب کے تانے بانے ہم ملائیں گے کہ جناب عمران خان صاحب بھی دھرنا دینے جا رہے ہیں، قادری صاحب بھی احتجاج کرنے جا رہے ہیں، آخر ہوگا کیا۔ مہمانوں سے آپ کا تعارف کرواتے ہیں، سب سے پہلے اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کیا ہے سینئر اینکر تجزیہ کار جناب سعید قاضی صاحب۔ سعید صاحب بہت شکریہ سر، آپ نے جوائن کیا ہمیں۔ عمران خان صاحب، آپ بھی معروف اینکر ہیں، تجزیہ کار ہیں، ہمیں آپ نے جوائن کیا ہے لاہور سے ہی، بہت شکریہ عمران خان صاحب آپ کا۔ حذیفہ رحمان، آپ جرنلسٹ ہیں، تجزیہ کار ہیں، اور کافی ویل انفارمڈ جرنلسٹ ہیں، ان سے آپ آج ہم بات کریں۔ بتائیں جناب، آخر یہ ہو کیا رہا ہے، یہ جو دھڑا دھڑ میٹنگز ہو رہی ہیں آرمی چیف صاحب کے ساتھ، اور اس کے بعد یہ مشرف صاحب والا بیان کہ جناب اچانک سے ان کو 1999 یاد آتا ہے، میاں صاحب کو اچانک سے ان کو مشرف کی جو اٹراسٹیز ہیں وہ یاد آ جاتی ہیں، اور تھوڑی ہی دیر میں ہمیں ایئر مارشل ریٹائرڈ شاہد لطیف صاحب جوائن کریں گے، ان سے بھی ہم بات کریں گے۔ جناب اس سے پہلے کہ جناب میں کچھ اور چیزوں پہ جاؤں، قاضی صاحب میں آپ کی طرف بڑھتا ہوں، جی جی، کچھ آپ کو میری ناقص فہم تو یہ کہتی ہے کہ جناب یہ تمام چیزیں انٹر لنکڈ ہیں، میاں صاحب کی یہ جو بات ہوئی کہ جناب اچانک سے مشرف صاحب بھی ان کو یاد آ گئے، مشرف کو جناب پارلیمنٹ کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے، آپ ان کو وہ گارڈ آف آنر دے کے بھیج رہے ہیں جو پریزیڈنٹس کو ملتا ہے، ڈیفینیٹلی پریزیڈنٹ تو وہ تھے،
तो जनाब फिर उस वक्त क्यों नहीं आपने शोर मचाया? ईसीएल में नाम अगर आपने निकाला यानी कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के कहने पर, तो एयान अली का तो आप बार बार फंसा रहे हैं, उसको तो बार बार आप जो है वो रोक लेते हैं, तो मुशरफ साहब को भी रोक लेते हैं। जितनी सोसाइटी की निचली परतों में मुर्दनी छाई है, खामोशी और मायूसी है, इतनी ही बेमानी शोर है अपर जो परतें हैं, और कुछ करने को तो है नहीं। अब क्या करें, सियासत कैसे चलाएं? पीपल्स पार्टी कहती है जी हमने दोबारा से अपनी पार्टी को रिवाइव करना है, कैसे करें? कोई प्रोग्राम तो है नहीं। मियाँ साहब जो है उन्होंने उनको भेज दिया, आप कहते हैं उनको कटहरे में लाएंगे, क्या करें? तो मसला ये है कि कहते हैं ना हीरोज विदाउट हीरोइक डीड्स, और जिस तरह से आप ये कहते हैं कि एक रुका हुआ आयद है, इस रुके हुए आयद में ऊपर डिन है, जिसे अंग्रेजी में डिन कहते हैं, सेंसलेस नॉइज है, जिसका कोई मतलब नहीं है, जिसके कोई मफाहिम नहीं है, और आप देख रहे हैं कि कोई जो होने वाला काम है उनमें से कोई काम नहीं हो रहा। मिसाल के तौर पर क्या प्लानिंग है आपकी? हमें आके एक वजीर बता देते हैं कि इस मुल्क में तीन घरानों में से दो भूखे सोते हैं, फिर हमें बताया जाता है आधी सोसाइटी जो है, आधे बच्चे जो है वो स्कूलों का मुंह तक नहीं देखते। ये करने वाले काम है, ये हम कर नहीं सकते। अब हम क्या कर सकते हैं? हम मुशर्रफ के खिलाफ बयान दे देते हैं। वो भी नहीं कर सकते ना, बयान तो दे सकते हैं ना, बयान तो दे सकते हैं ना, कुछ करके दिखाया। मैं जब ये सब कुछ हो रहा था तो मैंने अपने एक प्रोग्राम में कहा था कि हुजूर बात यह है, ये कौन सा मुल्ज़िम है जिसका जो प्रोटोकॉल है वो सदर पाकिस्तान से ज्यादा है? या तो उनको अथकड़ी लगा के वहां रखें जहां जुल्फकार अली भुट्टो और नवाज शरीफ साहब को रखा गया था। अगर नहीं रखा गया तो उस वक्त भी बेमानी लड़ाई थी, जाने देना पड़ा। तो इसलिए चूंकि कोई बेमानी काम हो नहीं सकता, लिहाजा बेमानी बयान आएंगे जिसमें यह पोज किया जाएगा कि हम बड़े पल, जैसे मैंने कहा ना कि हीरोज विदाउट हीरोइक डीड्स हैं, यहां बड़े बड़े सूरमा हैं मगर उनकी दामन में कोई खाली बर्तन बजाया जा रहा है, आपका ये कहना है। ठीक है इमरान खान साहब, ये एक जो कल की पूरी एक चीजें जो अनफोल्ड हुई, अच्छा मियां साहब ने ये भी कहा हम रहे ना रहे, वो बड़ा ही से कहते ना इमोशनल, बड़ा जज्बाती किस्म का उनका ये जुमले थे उनके। आपको लगता है कि कल की तारीख में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हमें कुछ कमजोर नजर आए, कुछ हमें स्टेप बैक करते हुए नजर आए, और कुछ हमें ऐसी चीजें जो है उनके पार्लियामानी इजलास में भी नजर आ गई जहां पे उनको अपने सामने खड़ी हुई रिजेंटमेंट नजर आ रही थी अपने लोगों में? देखें पार्लियामानी सिस्टम एक गवर्नमेंट चलाने का होता है, उसमें जितने भी लोग सियासतदान होते हैं, वज़ीर आज़म है, वज़रा आला हैं, उनके साथ वज़रा हैं, उन सब की ताकत जो है वो उनकी पार्लियामेंट है जी, उनकी अपनी असेंबलीज हैं, उनके मुंतखब नुमाइंदे उनकी ताकत है। ये ऐसा नहीं समझते, ये कमज़ोर क्यों होते हैं? वो कल निशानदेही बिल्कुल ठीक की थी, जो अराकीन ने यह कहा कि आप हमसे मिलते रहें आपकी सेहत ठीक रहेगी, उन्होंने बिल्कुल ठीक बात की थी। इनको मियाँ साहबान का प्रॉब्लम ये है, पीएमएलएन का, इवन बाकी पॉलिटिकल पार्टी में भी ये है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एटीट्यूड बहुत अच्छा है। कुछ और पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो पाकिस्तान में जमहूरियत से चलती हैं, वो अपने कारकुनों तक से बात करती हैं जी। एमकेएम भी जो है वो काफ़ी हद तक बेहतर पार्टी है कराची, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो सबसे ज़्यादा आमरीत है अकॉर्डिंग टू सर्वेज, ये पिछले दिनों सर्वे आया था पाकिस्तान के अंदर हुआ था, उसमें यह बताया गया था पाकिस्तान में जिस सियासी जमात में सबसे ज्यादा अमरीत है वो मियां नवाज शरीफ साहब की पॉलिटिकल पार्टी है। अच्छा। मुस्लिम लीग नून, तो हमें और इसका मतलब है अमरीत इकतदार में पहुंचा देते हैं। खान साहब कुछ ऐसा ही है, हमें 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 पसंद है ये मिजाज हुक्मरानों का जिनका अमरीत पता है। देखें देखें सिंपल, जब ये मुसीबत में आए थे, जब ये मुसीबत में जी जब ये मुसीबत में आए थे तो ये कहां गए थे? पार्लियामेंट में गए थे, पार्लियामेंट ने इनको सपोर्ट दिया था, इनको पता चल जाना चाहिए था कि ताकत यहां पे है, ये हमें सपोर्ट यहां से मिलती है। ये उन लोगों को मुंह नहीं लगाते, उनको मिलते नहीं है। जिस वक्त ये पनामा का इशू मियां नवाज शरीफ साहब को पता चला और उनकी फैमिली को पता चला कि पनामा का एक इशू थोड़े अरसे के बाद आने वाला है, तो उनके बेटे ने दो इंटरव्यू दिए टीवी चैनल पर आके जी, हुसैन नवाज ने, हुसैन नवाज के दो टीवी चैनल पर इंटरव्यूज के साथ ही एक नया काम शुरू हुआ था, जो मैं आपको याद दिला दूं कि मियां नवाज शरीफ साहब रोजाना 3 से 4 एमएनए से मिलना शुरू हो गए थे, उनको अकेले सामने बिठा के उनसे मुलाकात करते थे, दो ब्यूरोक्रेट साथ होते थे, वो लिखते थे कि इस एमएनए को किस किस चीज की जरूरत है। इनको मुसीबत में पार्लियामेंट याद आती है, ये सिस्टम में उसकी अहमियत को नहीं समझते। यही बात बिलाल भुट्टो ने भी की थी, तबीयत में आमरियत है, तो जब आपकी अपनी तबीयत में आमरियत होती है तो फिर आपके साथ ये होता है। ठीक है बिल्कुल। हुज़ैफ़ा रहमान साहब, ये चंद चीजें मैं आपके सामने रखता हूँ और आपको तो डेफिनेटली पिक्चर काफी ज्यादा क्लियर होगी, आप हमसे ज्यादा इस बारे में क्लैरिटी रखते होंगे, इन्फॉर्मेशन भी आपके पास होगी। क्यों मियाँ साहब परेशान भी नजर आए, थोड़े बुखलाए भी नजर आए? ये मेरी असेसमेंट है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन कल की चीजों ने बड़ा कुछ वाजे कर दिया। और एक चीज जो हम अक्सर सुना करते थे कि जनाब पार्टी के अंदर जो है नाराज लोग हैं, वो वाकई अब वो नाराजगियां मंजरे आम पे आने लग गई हैं।
जी सैयद अली हैदर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। मैं कुछ चीदा चीदा नुकात हैं जो आपसे पहले शेयर करूंगा। पहली बात तो ये कि पाकिस्तान में इस वक्त सिविल मिलिट्री ताल्लुकात जो है कुछ बहुत अच्छे नहीं हैं। अच्छा। जो हमें गुज़िश्ता चंद दिनों में नज़र भी आया, हमने चीज़ें भी देखी, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने दौरे लंदन से कबल जो है 34 दिन बाद आर्मी चीफ से मुलाकात की थी। तो इस हवाले से अगर ये कहा जाए कि सिविलियन गवर्नमेंट जो है वो खौफजदा है या वो कमज़ोर हो गई है तो भी दुरुस्त नहीं होगा, क्योंकि जब सिविल मिलिट्री ताल्लुकात ख़राब होते हैं तो जितना डर मिलिट्री गवर्नमेंट को सिविलियन गवर्नमेंट को होता है ताल्लुकात ख़राब होने का, उतना ही डर मिलिट्री लोगों को होता है कि सिविलियन गवर्नमेंट क्या रिएक्ट करती है। तो ये देखा गया। और दूसरा, मैं भी आपका हेडर देख रहा था जिसमें आपने लिखा हुआ था कि शहबाज शरीफ अचानक जो है वो इस्लामाबाद पहुंच गए, तो आज की बात नहीं है। अगर आप 97 से उठाकर देख लें, हमेशा वजीर आजम हाउस और अल्फा हाउस के दरमियान शहबाज शरीफ ब्रिज का किरदार अदा करते रहे हैं, और अब जो सूरत हाल चल रही है इस वक्त, जितनी भी सूरत हाल सामने आ रही है, तो इस चीज़ की अकासी कर रही है कि वजीर आजम नवाज शरीफ को भी इस बात का अदराक है कि अगर मैं रावलपिंडी से अपने ताल्लुकात में तनाव पैदा करूंगा तो उनके लिए चलना मुश्किल होगा। कल जिस तरीके से वजीर आला पंजाब की आप बात कर रहे हैं, इंतहाई अहम मीटिंग्स वो ले रहे थे, साहिवाल के अंदर चाइनीज आए हुए थे, बताया गया कि उन्हें हेड ऑफ स्टेट का प्रोटोकॉल दिया जा रहा था चीनी जितनी भी वफ्द था, लेकिन उसके बावजूद जब उन्हें इस्लामाबाद से फोन किया गया तो फौरन इस मीटिंग के अंदर पहुंचे जो इस बात की अकासी कर रही थी कि वजीर आजम नवाज शरीफ अपने उन लोगों को पास बुलाना चाह रहे हैं जिनमें चौधरी निसार हैं, उनके भाई शहबाज शरीफ हैं, जिनके कुछ बेहतर ताल्लुकात हैं अल्फा हाउस से। एक पॉइंट में रफ्ता चलूं तो जाएंगे, जैसा कि आप कह रहे हैं कि मियां साहब को इस बात का इदराक हो चुका है कि जब तक मैं रावलपिंडी से अपने ताल्लुकात अच्छे नहीं रखूंगा मेरे लिए मुश्किल आती रहेंगी। अगर उनको वाकई इदराक इस बात का होता तो जनाब इस मीटिंग के बाद, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मीटिंग के बाद, वो जब आते हैं दोबारा मुशरफ की बात करते हैं, मुशरफ को पार्लियामेंट के कटहरे में लाने की बात करते हैं, ये जानते हुए कि भी ये ताल्लुकात जो खराब हुए थे ये मुशरफ साहब को लेकर के हुए थे। ब्रेक लेंगे, जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो जनाब कुछ और बातें भी करेंगे। मैंने आपसे जब आगाज में कहा था मुशरफ साहब के वो साथी कहां हैं जिनको मियां साहब ढूंढना चाह रहे हैं, हम बताएंगे कहां हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, हर बंदे का अपना अपना ओपिनियन होता है, अपनी अपनी राय होती है। अगर मुझे कोई ये कहेगा जनाब मियां साहब तो ये नहीं चाहते हैं कि उनकी एस्टैब्लिशमेंट से, खासतौर पर मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट से ताल्लुकात खराब हों, तो मुझे समझ नहीं आती है ना, मैं इस चीज को इदराक कर सकता हूं कि क्या वाकई ऐसा है, क्या वाकई मियां साहब ये नियत रखते हैं, और जब भी मामला खराब होता है तो उस पार से होता है, मियां साहब की तरफ से नहीं होता। तो अगर ऐसा है तो फिर वो बार बार ऐसे बयान क्यों देते हैं। ये आप कल का जो बयान है मियां साहब का, अगर किसी को मेरी बात पर यकीन नहीं आ रहा तो ये शॉर्ट सुनिए, मियां साहब ने मुशरफ साहब के हवाले से क्या कहा, और कल का दिन जो इतना अहम था, बहुत नाजुक था, अगर वो ये बात ना भी करते तो शायद मामलात उस तरह रहते जिस तरह पहले थे, लेकिन ये बात करने का मकसद क्या था इसकी तह तक भी जाएंगे, ये आप सुनिएगा। और आपको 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 बताए नाजरीन के इस पूरी सूरत हाल के बाद जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो रिफ्ट है अगर वो बढ़ती है तो इसके नुकसानात क्या होंगे। हाँ, हमें बताया गया कि शाह लतीफ साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, थोड़ी देर में हम उनसे गुफ्तगू का आगाज कर देंगे। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूं उन्होंने वक्त निकाला। जी वो शॉर्ट रेडी है तो चलाएं जनाब। बाकी लोगों को बुलाएं और नेशनल असेंबली के कटहरे में खड़ा करें और पार्लियामेंट के अरकान को कहें कि सवाल करें इनको कि आपने पिछले 9 सालों में पाकिस्तान की इतनी बर्बादी क्यों। अच्छा जी, पाकिस्तान की इतनी बर्बादी क्योंकि पार्लियामेंट के कटहरे में खड़ा करें। लेकिन अभी भी नाज़रीन मैं आपको बताऊंगा कि वो जो साथी हैं मियां नवाज शरीफ साहब इनको ढूंढ रहे हैं, वो जो साथी हैं जो मुशरफ साहब के साथी थे जो मियां साहब को मिल नहीं रहे थे, हमने कोशिश की अदना सी कि हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं तो हम थोड़ी उनकी हेल्प कर दें, उनको बताएं कि जनाब वो साथी कहाँ कहाँ बिखरे पड़े हैं ताकि वो उनको पकड़ सकें और पार्लियामेंट के कटहरे में ला सकें। तो जनाब देखिए वो साथी कहाँ कहाँ हैं। ये जनाब ये लायद हामिद साहब हैं, अगर मैं सही देख पा रहा हूँ। जी ये साथी हैं जनाब, ये हारून अख्तर साहब हैं। जी ये भी मुशरफ साहब के साथी हैं। ये मियां साहब क्यों सिर्फ बताया जा रहा है कि वो साथी हैं, मारवी मेहमान साहब हैं, ये मुशरफ साहब के साथी रही हैं। ये मियां साहब को बड़ी मुश्किल हो रही है इनको ढूंढने में कि ये कहाँ हैं। तलाल चौधरी साहब हैं जनाब, ये भी मुशरफ साहब के साथी रहे हैं, ये भी नहीं मिल रहे मियाँ साहब को। शेख वकास अकरम साहब हैं जनाब, ये भी मियाँ साहब की आंखों से ओझल हैं जो उनको नहीं मिल रहे। तारिक अजीम साहब को कौन भूल सकता है, ये भी मियाँ साहब को नहीं मिल रहे। ये वो तमाम मुशरफ के साथी हैं जनाब। आखिर में दानियाल अजीज साहब हैं, बड़े ही दबंग बोलने वाले, ये भी मियाँ साहब को नहीं मिल रहे हैं कि आखिर ये मुशरफ साहब के साथी कहाँ है। तो जनाब हमने कोशिश की, आई होप कि आपको ये कोशिश हमारी पसंद आई होगी। ये वो साथी है मुशरफ साहब के जो मियाँ साहब की बगल में बैठे हुए हैं,
अगर उनको कहीं और ढूंढने की जरूरत नहीं है कि बिल्कुल उनके साथ है, वो वहीं से एहतसाब का अमल का आगाज कर सकते हैं। एयर मार्शल रिटायर्ड शायद सर आप भूल गए, किनको सर? अमीर मुकाम साहब, अच्छा गया सर आपने याद करा दिया, वो भी हाँ, वो भी मुशर्रफ साहब के साथ ही हैं, लेकिन मैंने सुना है कि आजकल वो थोड़े मियां साहब से भी नाराज हैं, कुछ उनके भी तहफ्फुजात हैं, ठीक है। अच्छा, शायद लतीफ साहब, सर मैंने अपना मुकदमा सामने रख दिया और अच्छा अभी साथ हमारे वो नहीं है, ठीक है। हुजाइफा साहब, आपने जो बीच में बात की थी, मैं आपके पास जरूर आऊंगा। काजी साहब, मुशर्रफ साहब के जो साथी हैं जो उनको मिल नहीं रहे थे, देखिए बात यह है कि इस वक्त एक मैं स्टडी पहले भी बता चुका हूं और मुझे कोट करनी पड़ती है कि आपके पिछले 42 सालों में कुछ 1700 लोग हैं जो घूम फिर के आ रहे हैं, ये एक ही तबका और एक ही क्लास है। और दूसरी बात और गौर फरमाएं, परवेज मुशर्रफ के साथ जो लोग थे इससे पहले, जो लोग उस जो लोग यहाँ के कार्टल्स हैं जो इस मुल्क की मीशत पर काबज हैं, वो कौन लोग हैं? वो वही हैं ये जो हम सिविल मिलिट्री और जमहूरियत और आमरीत की गुफ्तगू करते हैं। ना आमरीत निज़ाम होता है, ना जमहूरियत निज़ाम होता है, माशी निज़ाम होता है। और माशी निज़ाम जब डिक्टेटोरियल हो, जब आमराना हो, तो उसके ऊपर जो जी लिख दें आप, तो अगर आप देखें तो एक परमानेंट हुक्मरान तबका है, वो सबके साथ होता है, वो सबकी मजबूरी है, वो सारी पार्टियों को फंड करता है, वो जहाजों में पेट्रोल भी डलवाता है, वो पार्टी डोनेशन भी देता है और साथ अपनी दिहाड़ी भी लगा। मेरे प्रोग्राम में कौन थे एक साहब ये बात पॉलिटिशियन कह के गए थे, चुनाची ये वो लोग हैं जो आपकी परमानेंट रूलिंग एलीट है, जो पाकिस्तान के ज़राए पैदावार पर काबज है। और ये कभी मार्शल लॉ होगा तो ये बड़े हाथ बांध के अदब से अभी नेट पर जाएं और देखें कि जियाउल हक के पीछे अदब से कौन खड़ा होता था, वो निकाल लें, वो भी तस्वीरें निकाल के दिखाएं, परवेज मुशर्रफ की तस्वीर निकालें, मियां साहब ने तंकीद की उसके पीछे। तो बात ये है कि बेसिकली यहाँ पे असल काम ये हुआ है कि सियासत अब आ गई है ताजरों के हाथ में, अब जो है ये भेस बदले हुए हैं लोगों ने, ये सियासतदान नहीं है, असल काम इनके कोई और है, कारोबार हैं और वो फैल रहे हैं। तकरीबन मैंने एक हिसाब लगाया था और वैसे किसी तरह इकोनॉमिक जो इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट है उनसे पूछ लेते हैं कि मुल्क की मीशत 2.5% पे ग्रो नहीं कर रही, इनकी मीशत जो है पिछले 40 सालों में 15-20-25% पे ग्रो कर रही है। तो मेरे ख्याल में ये एक बड़ी सैड सिचुएशन है और ये बड़ी देर चल नहीं सकती, इसलिए हर चीज़ अनरेवल कर रही है। और ये जाली लड़ाई है, सिविल मिलिट्री लड़ाई। मैं आपको बताता हूँ, 2002 में हुगो शेबज के खिलाफ को हुआ था ना, क्या हुआ था वो, जब उन्होंने हल्फ उठाया, एक जो उनका हैंड पिक था फौजियों का, 15 लाख आदमी ने मेरा फ्लोर संभाल को घेर लिया था। जनाब अगर आप पार्लियामेंट, ठीक कहते हैं इमरान खान साहब के पार्लियामेंट आपकी ताकत होती है, लेकिन अगर आपकी अवाम ना ताकती में मर चुकी है, भूख और जिल्लत का शिकार है, तो आपके पास ताकत कहां से आएगी? फिर आपको फौज से डर लगता रहेगा। जब आप अवाम की कमर तोड़ेंगे, उसके राइट्स नहीं देंगे, तो फिर आपको डर लगता रहेगा रियासतीदारों से। ठीक है, शाह लतीफ साहब हमारे साथ मौजूद है। शाह साहब, ये मैंने, मुझे नहीं पता आप सुन पाए कि नहीं, लेकिन मैंने चलाया ये शॉर्ट बयान मियाँ साहब का, उन्होंने कहा कि मुशर्रफ साहब को भी पार्लियामेंट के कटहरे में लाएंगे, उनके साथी नहीं मिल रहे, उनके साथियों को भी पकड़ के कटहरे में लाएंगे पार्लियामेंट के। अच्छा, दो बातें हैं, एक और ये बात मुझे समझ नहीं आई कि ये करना किसने है, ये वो जमात, उस जमात का लीडर कह रहा है जिसकी अक्सरियत पार्लियामेंट में मौजूद है, जो खुद ECL से नाम निकाल के बाहर भी भेज देता है उस आदमी को जिसको ये अक्यूज कर रहे हैं, तो ये फिर करना किसने? देखिए, ये सारे दोगले बयानात है ना जी, और आप लोगों को बस ये साबित करना चाहते हैं कि हुकूमत बहुत जबरदस्त है, बड़ी ताकत है, पार्लियामेंट में हमारे पास बड़ी ताकत है। उस ताकत का अंदाजा तो इन चीजों से होता है कि आपने लोगों के लिए क्या किया। पार्लियामेंट जो है वो तो लोगों की है ना जी, असल जो लोगों के नुमाइंदगान है वही पार्लियामेंट में है। अब ये बताएं कि पार्लियामेंट में कितने मरतबा आप गए हैं, पार्लियामेंट में मिनिस्टर साहब कितनी मरतबा बैठकर उन्होंने जो मुल्क को मसाइल है उनके ऊपर बहस छेड़ी है। हाँ, जब गए तो फिर वो रोज पार्लियामेंट में थे, इससे पार्लियामेंट का तकद्दस याद आने लग गया कि जी हम उनको पार्लियामेंट में ले आएंगे। अरे भाई, इस वक्त मुसल के जो मुल्क के जो मसाइल हैं उन पर ध्यान दें। और आपने बिल्कुल सही ये नुक्ता उठाया कि आप जो हैं आपने उनको जाने दिया, अब आप कह रहे हैं जी उनको पार्लियामेंट में ले आएंगे, यानी आप हुकूमत में हैं, पार्लियामेंट में मेजॉरिटी है, और अब वो जब बाहर चले गए और सारा मामला जो है इस वक्त जो है वो उसके बाद न जाने कब दोबारा आप इस चीज़ को इनिशिएट कर सकेंगे, तो उसके बाद आज फिर से आपको याद आ गए। तो ये वही मुख्तलिफ तरीके हैं जिसके तहत आप वक्तन फवक्तन लोगों की तवज्जो उन मसाइल की तरफ ले जाते हैं कि जो असल मसाइल मुल्क के हैं उनसे उनकी तवज्जो ठीक है, कहीं लोगों की तवज्जो तो आपने डाइवर्ट कर दी, लेकिन आप ये देखें कि आपका ये पैगाम उस इदारे तक किस तरह जाएगा जिसको हम मिलिट्री कहते हैं, जिसको हम आर्मी कहते हैं, जिसको हम एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं। आप ठीक है डिफोकस करना चाह रहे हैं, वो एक अलग बात है, लेकिन इस तरह के बयान से उधर क्या पैगाम जाएगा, और फिर क्या ये रिफ्ट और नहीं बढ़ेगी? बिल्कुल आपने सही कहा कि जी ये बयान जो है, इस तरह के बयानात जो आप दे रहे हैं वो एक तो ये कि तवज्जो हट रही है लोगों की, ये हटाना चाहते हैं आप।
दूसरा ये मैसेज क्या भेज रहे हैं, ये फिर से आप एस्टेब्लिशमेंट और जो आर्म्ड फोर्सेज हैं उनके साथ फिर से आप एक नाचाकी जो है वो करना चाहते हैं। आपने अगर जनरल मुशर्रफ के मुकदमे वाला मामला है वो यहाँ पे मौजूद रहे और कितनी देर मौजूद रहे, उसको चलाया जाता जी, और उनको ECL से हटाना, उसके बाद उनको जाने देना, ये तो अब हो गया। अब फिर से आप ये मामला जो है इसको उठाना चाहते हैं। जैसे मैंने कहा कि आपकी नीयत है उस पर शक्को शुभात हैं कि आप जब आपके सामने ये मसला था वो यहाँ मौजूद थे उस वक्त इस मसले को इसके अंजाम तक आप लेकर जाते, अदालतें भी थी, आप भी थे, मेजॉरिटी भी थी, पार्लियामेंट में लाना था तो वो भी आप तरीका कार इख्तियार करते। आज तो वह यहाँ नहीं है, वो बाहर चले गए, अब फिर से आप ये मसला उठा रहे हैं और किसी को नहीं मालूम कि आप इसके पीछे जो है आपकी आपकी जो मंसूबा बंदी है वो क्या है। मुझे समझ आ रहा है वो यही है कि एक तो मैसेज दो आर्म फोर्सेस को इस तरह का, और दूसरी तरफ आप जो तवज्जो है जो असल मसाइल और आप खुद उन मसाइल में घिरे हुए हैं जैसे पनामा लीक्स वाला मसला है, आप उनसे हटा के एक और नई डिस्कशन जो है वो शुरू कर दें। जैसे आज आप टीवी पे इस बात को लेकर बैठे हैं, अब इसी को और भी पिक करेंगे और अब हम इस डायरेक्शन में चल पड़ेंगे। ठीक है, हमें ब्रेक भी यहां पर लेनी है, जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे। इमरान मौजूद हैं, हुज़ैफ़ा साहब मौजूद हैं। इमरान खान साहब से मैं ये जरूर पूछूंगा कि अब जो इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ वाले हैं उनका जो प्लान है, बड़ी अग्रेसिव स्ट्रेटजी वो रखते हैं और इसको काउंटर करने के लिए गवर्नमेंट ने भी स्ट्रेटजी बनाई है कि जनाब उन्होंने भी रेफरेंस दायर कर दिया, अब क्या होगा? अब क्या हमें दोबारा 2014 वाली पोजीशन नजर आ रही है कि वैसे ही धरने होंगे, मियां साहब एक दफा फिर अंडर प्रेशर लाने की इनको कोशिश की जाएगी, क्या उतना दमखम है अब की मूवमेंट में, इस पर बात होगी। और हुज़ैफ़ा साहब से मैं रिक्वेस्ट करूंगा क्योंकि वेल इन्फॉर्म्ड आदमी है, ये जो मीटिंग हुई थी मियां साहब की, आर्मी चीफ साहब की, और इस मीटिंग को काफी जो है वो हाइप भी इसको मिली, कुछ अंदर की बात भी हमें बताएं कि आखिर होने क्या जा रहा है, हुआ क्या था। वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। इमरान खान साहब एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर जिनकी पार्टी के अंदर पोजीशन उतनी स्ट्रांग नहीं जितनी के पोर्ट्रे की जाती है, एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर जो अपनी आवाम से, अपने नुमाइंदों से, अपने एमएनए एमपीए से डिस्कनेक्टेड नजर आते हैं, एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर जिनके फौज से ताल्लुकात शुरू से ही अच्छे नहीं थे और अब भी एक लो का शिकार है। किस हद तक आप समझते हैं कि पीएम साहब अंडर प्रेशर हैं? ये एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर भी हैं जो इलाज करवाना होता है तो पाकिस्तान से बाहर चले जाते हैं। ये एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर भी हैं जो किसी वक्त भी अचानक आवाम के बीच में नहीं आ सकते हैं, इनको मैनेज करना पड़ता है। ये ऐसे प्राइम मिनिस्टर हैं जो किसी सड़क पे अचानक निकल आए तो लोग गो नवाज गो भी कह सकते हैं। ये एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर हैं जिनके साथ और बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो दूसरे प्राइम मिनिस्टर को अपने मुल्कों में नहीं होते। ये एक ऐसे प्राइम मिनिस्टर हैं जो अपने मुँह से ये भी कह चुके हैं कि पाकिस्तान जो है वो रहने के लिए नहीं, ये कारोबार के लिए उतनी वो बेहतर जगह नहीं है। इनका एक स्टेटमेंट बड़ा कंट्रोवर्शियल पहले आ चुका है। देखिए आपको बात समझना पड़ेगी, मियां नवाज शरीफ साहब के बयान को आप सीरियस बिल्कुल ना लें प्लीज। अच्छा, बाकी सीरियस ना लें। मैं आपको बताता हूं ना, मुझे बताने दें। मैं मियां नवाज शरीफ साहब के बयान को आप सीरियस मत लें, प्लीज मत लें। वजह यह है इन्होंने भड़के मारी थी जब ये अपोजिशन में थे कि हम मुशरफ के साथ ये कर देंगे वो कर देंगे। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, इनके लोगों ने पट्टियां बांध के मुशरफ साहब से हलफ ले लिया। फिर उन्होंने भड़के मारी कि हमारा इक्तदार आएगा हम मुशरफ का एहतसाब करेंगे, उसके ऊपर जो है गद्दारी का मुकदमा चलाएंगे। जब इलेक्शन बिल्कुल करीब आ गया तो फिर उन्होंने इस पर बात करना ही बंद कर दी क्योंकि इनको एस्टेब्लिशमेंट से अच्छे ताल्लुकात बना के इलेक्शन जीतना था, तो उस वक्त इन्होंने बात ही नहीं की। फिर जब ये इलेक्शन जीत कर असेंबली में आ गए तो मैं और मजहर अब्बास साहब खड़े हुए थे असेंबली के बाहर। हमजा शहबाज साहब अपनी गाड़ी से उतरे, वो शहबाज शरीफ साहब के बेटे हैं, वो अपनी गाड़ी से उतरे तो उनसे हमने पूछा जनाब मुशरफ के बारे में पॉलिसी बनाया, आज आप पहले दिन इस ऐवान में जा रहे हैं जीतने के बाद, तो उन्होंने कहा कि इस पे हम बाद में बात करेंगे, इस पे बात करना नहीं चाह रहे, बात को गोलमोल कर गए। ठीक है, ये सिर्फ बयान देते हैं वक्त की नजाकत को देखते हुए। शहबाज शरीफ साहब की बात आपको याद होगी, मैं गरीबान से पकड़ लूंगा, लटका दूंगा, पेट को फाड़ूंगा, उसके अंदर से पैसे निकालूंगा और पैसे निकाल के ला के आवाम के कदमों में निछावर कर दूंगा और फिर जाके माफी मांग ली कराची में। इनको देखें, इनको पब्लिक के साथ ये जुड़े हुए नहीं है।
अगर ये पब्लिक के साथ जुड़े हुए हों तो ये मेट्रो के बजाय बड़े बड़े प्रोजेक्ट बनाने के बजाय आज पर सर वोट तो खान साहब वोट तो मिल जाता है ना, एजेके ने भी स्वीप कर दिया, जिंदगी इलेक्शन में जीत जाते हैं वोट तो ले लेते हैं, अगर इतने डिस्कनेक्टेड तो वोट कैसे ले लेते हैं। दानिश स्कूल से मैंने अपना बच्चा इसलिए निकाला कि मेरा बच्चा खराब हो रहा है, उसने कहा जी मैंने अपना बच्चा खराब नहीं। यार वोट आप कैसी बात कर रहे हैं, वोट किसको कौन देता है, कहां देता है, लोग सड़कों में क्यों निकल आए थे? अच्छा ऐसे नहीं होता। देखें मैं बायस बिल्कुल नहीं होना चाहता, लेकिन मुझे आपको बात एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात आपको बनाने पड़ते हैं इलेक्शन से पहले, ये पाकिस्तान की रियलिटी है। आपको जुडिशरी से अच्छे ताल्लुकात रखने पड़ते हैं, बहुत सारे और जगहों पे भी आपको ताल्लुकात बनाने पड़ते हैं आपने अगर पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ना है तो। वोट एक फैक्टर है, कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स भी हैं उनको भी आपको देखना पड़ता है। लाहौर के अस्पतालों में अली जरा निकलो कैमरा लेके, दो से तीन बंदे हर बेड पे नहीं है, एक एक बेड पे चार चार लोगों को फेंका होता है, जानवरों के अस्पताल में जैसा हाल होता है बने हुए थे उनको बंद कर दिया है ठीक है पिछले 15 साल में। बिल्कुल ठीक है, मैं सर आपके पास आता हूं। आप जिस शहर के पूरी दुनिया में एक अकलमंद आदमी, एक छोटी सी बात, कोई एक अकलमंद आदमी पूरी दुनिया में आप लेकर आए जिसको आप कहें कि इस शहर में अस्पतालों में ये हालत है, आओ जी ट्रेन बनाते हैं और मेट्रो बनाते हैं, वो आपको कहेगा कि आप पागल हैं, आप क्या कर रहे हैं, ठीक है इधर देखे जा रहे हैं। ठीक है, और होता ये है कि जिस अस्पताल में बिजली नहीं होती वहां पर मरीज मर रहे होते हैं, उसके सामने जो मेट्रो स्टेशन होता है वहां जनरेटर चल रहा होता है, उसकी बत्तियां रोशन होती है, ये माइंड बॉगलिंग चीजें हैं। हुजाइफा साहब मैं आपकी तरफ आता हूं, जी हुजाइफा साहब मैं आपकी तरफ आता हूं, आप देखिए ये तमाम कमजोरियां हैं, इसके बावजूद जैसे कि मैंने कहा कि मैं आता हूं सर, इसके बावजूद वोट भी ले लेते हैं, कहीं कहीं जिमनी इलेक्शन हो वो भी जीत जाया करते हैं, अवामी सपोर्ट भी हासिल कर लेते हैं, क्या ये सब क्या इकोनॉमिक एक्टिविटी वाकई हो रही है? एक बात, दूसरी बात जो मैंने आपसे पहले रिक्वेस्ट की थी, वेल इन्फॉर्म्ड आदमी है, ये मुलाकात में क्या हुआ था, वाकई कोई ब्रेक ऐसी बात हुई है जिससे मियां साहब को परेशान होना चाहिए? दो तीन चीजें मुझे अगर आप मौका दें जी तो थोड़ा सा वक्त भी दें तो मैं दो तीन चीजें एक वाजे कर दूं। पहली बात तो ये कि हम जितने भी मेहमान बैठे हैं सबकी राय काबिले एहतराम है, लेकिन देखें जी सियासतदान जो है वो अपने वोट की तरफ देख रहा होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि गुज़िश्ता 7-8 साल में पंजाब में सेहत और तालीम में वो तरक्की नहीं हुई जो होनी चाहिए थी, लेकिन जो कुछ भी है जब इन्होंने मेट्रो बनाई या आज ऑरेंज लाइन बना रहे हैं या पिंडी के अंदर जो इन्होंने मेट्रो बना दी, शेख रशीद कहा करते थे कि अगर ये मेट्रो बन गई और चलना शुरू हो गई तो नून लीग यहाँ पर एक यूसी की सीट नहीं निकाल सकेगी, तो देखें क्लीन स्वीप किया अब आमने ने वोट दिया, इसी वजह से इनका ये जो पॉलिसी होती है वो मजीद मजबूत होती है और अवाम इन्हें वोट देते हैं तो उस पॉलिसी को मजीद इंप्लीमेंट करते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है, सेहत और तालीम के शोबे में तरक्की होनी चाहिए, लेकिन एक दफ़ा अमरीका के एक मेयर आए पाकिस्तान तो उन्होंने अपनी तकरीर में कहा कि तरक्की याफ्ता मुल्क वो नहीं होते जहाँ पर गरीब आदमी जो है वो कार में सफ़र करता है, बल्कि तरक्की याफ्ता मुल्क वो होते हैं जहाँ पर अमीर आदमी जो है ट्रांसपोर्ट में सफर करता है। तो बहरहाल ट्रांसपोर्ट का निज़ाम इन्होंने दिया तो लाहौर में इन्होंने सफर भी नहीं, इस पर डिबेट की जा सकती है, मुझे बात मुकम्मल कर रहे थे, इस पर डिबेट की जा सकती है कि हुकूमत की तरजीहात होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। मैं इमरान खान साहब की बात से इत्तफाक करता हूँ कि अस्पतालों और सेहत का निज़ाम बेहतर होना चाहिए। अब दूसरी बात है, मैं थोड़ी सी इस मुलाकात की तरफ आता हूँ, देखें आज जो हम बात कर रहे हैं गुज़िश्ता कल जो मुलाकात हुई, इस मुलाकात पहले बैकग्राउंड की तरफ जाना जरूरी है, पहले ठीक होना चाहिए। आज इस बात पर डिस्कशन हो रही है, देखो अफगानिस्तान की पॉलिसी है, इंडिया की पॉलिसी है, तो बैठ के चले जाते हैं ना यार, लेकिन क्यों नहीं शहबाज शरीफ सरकारी अस्पताल से इलाज करवाते हैं? मेरी बात कंप्लीट करने दें आप, मैं अपनी बात सवाल तो वैलिड है, फिर आप सवाल तो वैलिड है जो खान साहब ने किया ना, मुझे मेरी बात कंप्लीट होने दें फिर खान साहब बात कर लेंगे। अच्छा। मैं सिर्फ बात कर रहा था कि सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप के हवाले से हम एक इंपॉर्टेंट पहलू पर बात नहीं कर रहे जो है इक्तसादी राहदारी का। आपको शायद पता होगा कि इक्तसादी राहदारी के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत चीन ने एक JCC बनाई थी, ज्वाइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी, जिस कमेटी को एहसन इकबाल साहब हमारे वजीर प्लानिंग हेड कर रहे थे और चीन के वजीर प्लानिंग हेड कर रहे थे। इंतहाई क्लासिफाइड में आज इंफॉर्मेशन आपके प्रोग्राम के तवसुस से शेयर कर रहा हूं। अच्छा। आज से 2 माह कबल हमारे अस्करी इदारे की तरफ से एक खत लिखा गया था ऑफिशियली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को और गवर्नमेंट ऑफ चीन को कि इस सादी राहदारी की JCC कमेटी जो है उसके अंदर हमें जो है शेयर दिया जाए, हमारा उसके अंदर रोल बढ़ाया जाए, हमारा अच्छा। रोल सिक्योरिटी तक महदूद ना रखा जाए, जिस पर वजीर आजम पाकिस्तान ने कोई राय नहीं दी थी और आज तक वो खत जो है वो पेंडिंग है। मुझे मेरी बात मुकम्मल होने दें। तो ये सब मामलात हैं जिसकी वजह से फौज और हुकूमत के दरमियान एक तनाव की कैफियत मौजूद है। देखिए मैं खुद ये बात कहता हूं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बारे में अगर आप ये बात कहें कि वो अपोजिशन और जो एस्टेब्लिशमेंट है उससे ताल्लुकात बेहतर करते हैं तो ऐसी बात नहीं है। मियां नवाज शरीफ साहब का जब भी दौर आया है
वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात जो है वो ख़राब करते हैं और जिसका फिर उन्हें खमियाजा भुगतना भी पड़ता है। अब आप सिर्फ इस मामले को देख लें कि 34 दिन बाद जो मीटिंग हुई थी उसके बाद भी मैंने लिखा था कि हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात मज़ीद ख़राब हुए हैं और आज मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से कह रहा हूँ कि गुज़श्ता रोज़ जो बातें हुई उन बातों के जो नतीजे निकले हैं वो कुछ अच्छे नहीं हैं। इसी वजह से पंजाब से वज़ीर-ए-आला पंजाब को बुलाया गया और चौधरी निसार को बुलाया गया जो इस सिस्टम का हिस्सा है और चीज़ें ठीक करने में अपना रोल प्ले कर रहे होते हैं। इस वक्त मियां नवाज शरीफ जो हैं वो धरनों से शदीद प्रेशर का शिकार हैं और दबाव है उन्हें कि धरनों से पता नहीं क्या हो जाएगा। चले अब हम धरनों पे उनकी आर्मी चीफ से रही वो तवक्को लगाए बैठे थे कि शायद कुछ चीजें ठीक हो जाएंगी पहले की तरह 2014 की तरह। तासुब मिला आखिरी आखिरी पॉइंट है उन्हें तासुब मिला जान छूट जाएगी कि ताल्लुकात जो है वो ठीक नहीं हो सकेंगे और इसी वजह से उन्होंने मुशर्रफ के मामले को दोबारा ये पॉइंट आ गया। मैं आपके इस पॉइंट को इंतहाई मैं लेके चलता हूं शायद लतीफ साहब के जाने। शायद साहब एक बात जो अभी हुज़ैफ़ा साहब ने की उनके मुताबिक उन्होंने कहा कि जनाब ये क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन है कि जो एक जॉइंट कमीशन था या जॉइंट कमेटी थी उसमें हमारी आर्म फोर्सेस जो है वो एक शेर हासिल करना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून के सफे अव्वल के रहनुमा जो है वो अस्करी क़यादत से मिलने जा रहे हैं। ये दोबारा बताइएगा जरा इस नाज़रीन के लिए भी। और आइंदा 24 घंटे के अंदर मुस्लिम लीग नून के सफे अव्वल के रहनुमा जो है उनकी अस्करी क़यादत से अहम मुलाकात जो है वो मुतवक्के है। अच्छा। और उस अहम मुलाकात के बाद कई चीजें जो है वो सामने आएंगी और उसके बाद कुछ एजेंडा मालूम है एजेंडा क्या है इसका ऑफर क्या है ये भी हुज़ैफ़ा ये भी बता दे कि ऑफर क्या लेकर जा रहे हैं। एजेंडा देखिए आपको भी पता है मुझे भी पता मैं बता देता हूं हुज़ैफ़ा ने तो आप बता दें कि ऑफर क्या लेकर जा रहे हैं खत्म हो। अच्छा ऑफर बता देंगे तो खान साहब के पास जवाब है इसका सिविल हुकूमत के तहफ्फुज़ात हैं कि इस मर्तबा भी कोई पीछे जो है स्क्रिप्ट राइटर मौजूद है। अच्छा सिविल हुकूमत इस बात की श्योरिटी चाह रही है कि इन धरनों के पीछे कहीं कोई स्क्रिप्ट राइटर मौजूद तो नहीं है इसी वजह से ये सारी चीजें चल रही हैं। अच्छा ठीक है खान साहब ये बाकी आपको लगता है कि यही एजेंडा है जिसके बारे में अभी बात की है हुज़ैफ़ा साहब ने स्क्रिप्ट राइटर का पता करने जा रहे हैं। सर ये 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 कुछ लोगों के लिए एक्सटेंशन का ऑफर लेकर जा रहे हैं सर। अच्छा ये आपका एनालिसिस है या आपके ये इंफॉर्मेशन है आपकी बात जारी रखें मुझे पता है मेरे सोर्सेस से मुझे एक्सटेंशन की गुफ्तगू जो है गुज़श्ता एक माह में पांच मुलाकातें हुई हैं एक्सटेंशन की बात पहले हो चुकी है खबर है ये और मियां नवाज शरीफ साहब इस बात पर तय हैं। पार्टी के अंदर इस वक्त दो धड़े हैं एक धड़ा कहते हैं कि जनरल राहील शरीफ साहब को तौसी देनी चाहिए लेकिन नवाज शरीफ का आज के दिन तक स्टांस है कि फौज के अंदर जो एक प्रोसीजर चलता आ रहा है तीन साल बाद नया आर्मी और चीफ और आर्मी चीफ साहब ने खुद भी रिफ्यूट किया इस बात को लेकिन देने के ये अब दो एक साल की तौसी के लिए लोगों की तरफ से एक साल की तौसी के लिए इनके ऊपर एक साल की तौसी के ऊपर क्या इनका आपस में इत्तेफाक होने गया हुज़ैफ़ा। सर इसको ब्रेक लेते हैं ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे अभी ये बिल्कुल हम ऑफ साइड पे हैं बड़ी सेंसिटिव चीजें भी हैं लेकिन दोनों वेल इन्फॉर्म्ड लोगों की तरफ से ये बातें आई हैं लेकिन इनका जवाब मैं लूंगा शाह लतीफ साहब से कि उनके डेफिनेटली वो भी वेल इन्फॉर्म्ड है और उनका अपना भी एक एनालिसिस होगा काली साहब से भी इसका जवाब लेंगे वक्फे के बाद। हाजिर है नाज़रीन हमने प्रोग्राम के इस हिस्से में जाना था कि इमरान खान साहब क्या इरादा रखते हैं और कादरी साहब का इरादा रखते हैं लेकिन उससे पहले हुज़ैफ़ा साहब ने जो चंद एक अहम बातें की और इमरान खान साहब ने भी एक इंफॉर्मेशन दी। हुज़ैफ़ा साहब ने कहा कि अगले 24 घंटे में पीएमएलएन का एक अहम शख्स एक अहम ओहदेदार मुलाकात करने जाएगा आर्मी की टॉप ब्रास से और खान साहब कहते हैं जनाब कि वो एक्सटेंशन की ऑफर भी हो सकती है। हुज़ैफ़ा साहब कहते हैं वो ये कंफर्म करने जा रहे हैं कि अब की बार जो एक नई महाज आरई शुरू होने वाली है इमरान खान साहब और कादरी साहब की सूरत में उसके पीछे कोई उसका लिखारी तो मौजूद नहीं कोई स्क्रिप्ट राइटर तो मौजूद नहीं। सईद कादरी साहब ये अभी तक तो कुछ कहते हैं जी हाइपोथेसिस हैं मफरूज़े हैं इंफॉर्मेशन भी है हो भी सकता है ऐसा ही हो। आपको लगता है कि अगर वाकई कोई एक्सटेंशन की ऑफर जिस तरह खान साहब फरमा रहे थे तो ये ऑफर देके कुछ लेना भी तो होगा ना बदले में? नए हाथ बाग पर है ना पा है रकाब में। अच्छा सिचुएशन डेली पैदा होती है हवा में मुअल्लक है एक क्राइसिस पैदा होता है हम क्राइसिस मैनेजमेंट करते हैं क्योंकि ना कोई सिचुएशन अपनी जगह पे काम नहीं कर रहे। मगर मैं एक जरा रिकॉर्ड दुरुस्ती कर दूं मैं हुज़ैफ़ा भाई से बिल्कुल ये मैं एग्री करता हूं कि बड़े शहर जो हैं वहां पे ये सब कुछ ट्रेनें होनी चाहिए। ये जो मेट्रो लाहौर की बनी है ये लाहौर के 0.02 लोगों को फैसिलिटेट करेगी। ये जो चीन में बनी 3.5 मिलियन की किलोमीटर बनी 7 मिलियन की किलोमीटर ये फ्रांस में बनी हमने 11 मिलियन की जो केपी में बनी आखिरी फिगर एक फिगर और
इस पैसे से लाहौर में 6000 बसें चलाई जा सकती थी। अब मैं बिल्कुल एग्री करता हूं उनसे, लेकिन ये ठेकेदार फ्रेंडली इन्वेस्टमेंट होती है, ये किकबैक जनरेटिंग इन्वेस्टमेंट होती है, ये प्रो आवाम नहीं होती, ये होनी चाहिए। हुजैफा ठीक कहते हैं कि यहाँ शहर जो है अंडरग्राउंड सफर करते हैं, मगर यहाँ आपका ख्याल है कि ये इन्वेस्टमेंट इसलिए होती है कि लोग आसानी से सफर कर लें? नहीं हजूर, यहाँ हर इन्वेस्टमेंट का मकसद प्रॉफिट और जो है ठीक है, ये इशू है। अब रही बात आपकी दूसरी, उसको लतीफ साहब की तरफ चलते हैं। लतीफ साहब, आप अगर सुन पाए हैं जो हुज़ैफ़ा साहब ने बात की और जो फिर इमरान खान साहब ने बात की, हुज़ैफ़ा साहब कहते हैं कि अगले 24 घंटे में कोई आम शख्सियत नून लीग की टॉप ब्रास से मिलेगी, स्क्रिप्ट राइटर का पता करना है कि क्या अब की बार कोई लिखारी मौजूद है जो एजुटेशन हो सकता है शुरू हो जाए। एग्री करते हैं आप ऐसे? वाकई आपको लगता है कि अब की बार भी कोई स्क्रिप्ट राइटर होगा? पहली बात तो यह कि मेहरबानी किया करें, जब आप किसी को बुलाते हैं तो टाइम शेयरिंग का हिसाब रखा करें। सर, अब आप प्रोग्राम के एंड पे आपने मुझे बारी दी है जी, मुझे नहीं बारी कि मैं क्या चीज डिस्कस करूं और क्या ना करूं। बिल्कुल ठीक है, बहरहाल मैं आप डीएसएनजी का टेक्निकल प्रॉब्लम आ गया था सर, अदरवाइज ऐसा कभी ना होता जी। नहीं जी, टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं, मैं आप सारी डिस्कशन सुन रहा था जी। बात यह है कि अगर आप इसी तरह ये मिर्च मसाले की खबरें चलाते रहेंगे तो फिर मैं नहीं समझता कि किसी किस्म की कोई सीरियस और जो है अहम डिस्कशन वो हो सकती है। तो एक आदमी मतलब कहते जी हमने ये सुना है, दूसरा आदमी कहते हमने सुना है, ये दोनों क्या, किस तरह नॉन सीरियस थे क्या? हम दोनों नॉन सीरियस थे क्या? बड़ी सीधी है, और बात ये है कि जो मेजर इश्यूज हैं उनके ऊपर आप खुद देख लीजिए कि अगर जो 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 आपकी आर्म फोर्सेस हैं या जो आपकी एस्टैब्लिशमेंट है वो करप्शन की बात करती है और वो कहती है कि करप्शन का ताल्लुक दहशत। अब पार्टी होगी और भी बड़ी, पेप्सी पार्टी पैक 2 लीटर 1.5 लीटर की प्राइस में। सॉरी अम्मी, देर हो गई, अभी चाय बना देती हूँ। बहू, चाय तैयार है। ये चाय क्यों अच्छी नहीं है? नहीं नहीं, बहुत अच्छी है, मेरी अम्मी भी बिल्कुल ऐसी।